एक्सप्लेन कर सकते हैं। और इसके बाद लास्ट टू में क्या बोलता हूँ, एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शंस एंड शैलो डीप एंड इंटरमीडिएट फोकस्ड अर्थक्वेक। अंडरस्टूड इट? क्लियर? नाउ वी आर गोइंग टू सी द फॉर्मेशन ऑफ फिलीपींस। Philippines island group, and I said that parallel to this Mindanao and which trench? Mariana. And यहाँ पे three plates are there, not two plates. And when I was teaching plate tectonic yesterday, I said that there are Philippines कौन कौन से minor plates, I have said that Juan de Fuca, Cocos, नाजका, जान फूक दिया, कोको चॉकलेट नाजुक, नाजका, स्कॉटलैंडिंग सोसिया, देन आई सेड दैट कैरिबियन, अरेबियन एंड फिलीपींस। अंडरस्टूड? दीज आर द माइनर प्लेट्स एंड आई सेड दैट इन इंडिया, इन द वर्ल्ड देयर आर 40 माइनर प्लेट्स अराउंड, हाउ मेनी, बट इट इज एन अमेजर। तो लेट अस सी विच प्लेट इज दिस, यूरेशियन कॉन्टिनेंटल प्लेट, and this is an Eurasian oceanic plate, and here who is subducting? This is in a Philippines plate, Philippines oceanic plate, and this is Eurasian oceanic plate, and iske piche there is an a what, Pacific Pacific Oceanic plate. Which plate I said that? Which plate I said that? Pacific. Understood? Three plates are there. Which are the three plates I said that? Eurasian Oceanic plate, Philippines Oceanic plate and what? Pacific. So this is a Philippines Oceanic plate and Eurasian. Uske wajah se volcanic eruption. It comes above and there is a formation of what? Taiwan and all. Kya ban gaya? Taiwan and some island groups. And this is known as, yes, Mindanao Trench. Which trench? Kela. And it is moving with, I said that suppose 6 centimeter per year. How much? How much it is? Suppose I said that. I did not say 6 centimeters. Suppose. So that up understand sake. And Philippines plate is moving the 10 centimeter per year. So iska matlab kya hoga? Ye 4 centimeter andar jayega every time. Relative speed. If it has in a 4 centimeter extra speed. And then on the other hand, denser Pacific Oceanic plate, which I said that denser is subducting below, comparatively less denser Philippines Oceanic plate, and then due to this there is a formation of magma, and then there is a group of several islands come into existence. क्योंकि आप ये सोचो कि ये plate धीरे धीरे इधर भी तो जा रहा है, यहां पर ये एक आइलैंड बन गया, तो दिस प्लेट इज गोइंग अवे, सो ये आइलैंड अब किधर आ गया, दिस साइड, एंड हियर इट इज लाइक दिस, सो वी हैव बीन एबल टू सी ग्रुप ऑफ आइलैंड्स ओवर देयर। अंडरस्टूड? बिकॉज दिस स्पेसिफिक फिलीपींस प्लेट कीप्स ऑन मूविंग। अंडरस्टूड इट? यस और नॉट? एंड देयर इज द डीपेस्ट मेरियाना, so Philippines Oceanic plate moving eastward, सब कुछ सेम है, केवल यहां पर टू प्लेट्स का, Philippines Oceanic plate moving eastward subducted below less denser Eurasian Oceanic plate,
चला. एंड ड्यूरिंग द सबडक्शन व्हाट हैपेंड, मैग्मा कम्स आउट एंड ताइवान एंड अदर आइलैंड ग्रुप्स फॉर्म्ड. एंड पैरेलल टू दिस देयर इज अ मियांडरिंग ट्रेंच. नाउ ऑन द अदर हैंड व्हेन पैसिफिक फिलीपींस प्लेट ओशियानिक प्लेट इज मूविंग टुवर्ड्स यूरेशियन फ्रॉम द बैक साइड हु इज पैसिफिक ओशियानिक प्लेट इज हुज स्पीड इज फास्टर देन व्हाट इज ना रिलेटिवली फास्टर देन फिलीपींस ओशियानिक प्लेट देयरफॉर एंड डेंजर स्टार्टेड सबडक्टिंग बिलो फिलीपींस ओशियानिक प्लेट एंड ड्यूरिंग द सबडक्शन granitic and andesitic magma volcanic eruption led to the formation of like said that group of islands. kyun bana island arc kyun nahi bana, yes tell me completely, not island arc, because ye to ek island ban kar idhar chala gaya ek island. to maine kya bola, island groups I have said, did not I said that island arc, understood it? and parallel to this what is there, trench. Understood. एकदम क्रिस्टल क्लियर पिक्चर हाउ इट हैज बीन फॉर्म्ड, समझ में आ गया. एंड 100 वर्ड्स 200 वर्ड्स इजिली लिखना आप. गो, मैं क्वेश्चन दे सकता हूं, क्या क्वेश्चन दूंगा, डिस्कस द फॉर्मेशन ऑफ अल्यूशन आइलैंड आर्क, क्यूराइल आइलैंड आर्क एंड जापान आइलैंड आर्क एंड पैरेलल टू दिस देयर ट्रेंचेस. बताओ नेक्स्ट आई कैन से दैट डिस्कस द फॉर्मेशन ऑफ न्यूजीलैंड आर्क आइलैंड आर्क एंड पैरेलल टू दिस ट्रेंचेस. क्वेश्चन यूपीएससी कुछ भी पूछ सकता है, जैसे लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछ दिया डिस्कस द फॉर्मेशन ऑफ सेवरल आइलैंड इन द नियर साउथ ईस्ट एशिया. अब दिख गया कौन कौन सा बताओगे आप, एक आप क्या बताओगे इन दिस रीजन, कौन कौन सा बताओगे, एस्टेरमी अभी ये वाला बताओगे, यूरेशियन फिलीपींस एंड पैसिफिक, और एक बताओगे एस्टेरमी वन यू विल से अबाउट इंडो ऑस्ट्रेलियन ओशियानिक प्लेट एंड दिस साइड इज आई सेड दैट इरोशियन ओशियानिक प्लेट and then formation of these island groups. Tab answer deta hai na, marks has been able to be what is an achieved. And then you can easily write 5-6 paragraph. Kahi paragraph likh raha tha main. Understood it? So we have seen ocean-ocean convergence and ocean-continental convergence. And then another I said that continental-continental convergence. और ये अभी नहीं होगा जब when we'll do Himalayas and यहां पर हम लोग करेंगे. यस सर, दिस सेक्शन विल बी टॉट यू इन द when I'll do India mapping in the month of, जैसे इंडिया स्टार्ट होगा दैट टाइम फर्स्ट क्लास विल बी फॉर्मेशन ऑफ Himalayas. क्लियर, फर्स्ट क्लास ही आपका क्या स्टार्ट होता है, फॉर्मेशन ऑफ Himalayas. Understood it? So we have finished convergence, now we left with what, divergence. सॉरी डाइवर्जेंस तो कर लिया हम लोगों ने, सॉरी लाए जा रहे हो, कल ही कर लिया था ट्रांसफॉर्म. ट्रांसफॉर्म बाउंड्री एंड इट इज वेरी इजी, इसमें ज्यादा नहीं है, वनली इट विल टेक 5 मिनट्स. एंड मैक्सिमम ट्रांसफॉर्म बाउंड्री कहां पे दिखाया था, इफ यू हैव सीन इन द ओशन ड्यू टू कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस व्हाट इज हैपनिंग. अब ये देखो कैसे है, आपको ये दिख रहा है, ये नाज़का प्लेट ऐसे प्लेट ऐसे दूर जा रहे हैं, यही सब कल पिक्चर स्टार्टिंग जब किया था, इट इज गोइंग अवे, इट इज सब्जेक्टिंग एंड इज फॉर्मिंग ओशन कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस. और यहां पर क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस, यहां पर क्या बनेगा, रीच. और यहां पर जापान वोल्केनिक आइलैंड दिख रहा है, पैसिफिक प्लेट इज मूविंग एंड देयर इज एन व्हाट, यूरेशियन ओशियानिक प्लेट. Understood? It is an ocean-ocean convergence. It is an ocean-continental convergence. और यही मैंने अफ्रीका को टूटते हुए दिखाया था. So here you can be able to. और कल मैंने बताया था कि there is an, these are the area, there is an more friction will lead to the formation of magma. These are the magma. And slowly water-induced melting, addition of water, and thereafter release of pressure led to the formation. ये कितने डिप में चला गया? ये कितना? 100 किलोमीटर. And after that, able to see. Getting my point. So therefore, it will be what? Shallow, intermediate, and deep focused. So where there is an one plate is subducting, there will be what? 3 types of, and these are the magma related formation. Understood it? And आप ये देखोगे कि it is coming, और ये पहले there is an Himalayan formation when we will see.
अभी द क्वेश्चन, राइट डाउन वन क्वेश्चन, डिस्कस द फॉर्मेशन ऑफ पैसिफिक रिंग ऑफ फायर discuss the formation of Pacific Ring of Fire and how it is significant in the present context. क्या डालोगे? How it is significant in the present context? पैसिफिक रिंग ऑफ फायर ना, यहां पे क्या हो रहा है? स्टेल में ओशियन कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस, दिस साइड ओशियानिक एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शन मेंशन करोगे, एंड यहां पे मैग्मा थ्रू द डाइवर्जेंस इफ्यूसिव, ये तीन चीजों का एक्सप्लेन करोगे, यस और नॉट, एंड एटलीस्ट इट विल टेक 7-8 पैराग्राफ्स फॉर दिस यू हैव टू एक्सप्लेन. यहां के लिए एक्सप्लेन करोगे पैसिफिक एंड व्हाट इज एन इरेशन, अब समझ में आ रहा है? Then you'll explain for Eurasian, Philippines and what? Pura deep mein nahi jaoge. If you started going deeping, then it will become 1000 words. And now Indo-Australian and then. Aur yahan pe kya dekhoge? Pacific plate is diverging in the south. Understood? Pacific ring of fire. But why? How? Why it is? What is an important in the relation to the present context? In the present context, it is very much important. Why? Just upload jaake net pe bhi dalo and then find out what. Why? So many earthquakes are coming. So many volcanic eruptions are happening. Therefore, it is very much necessary to study which region can in the future have an what volcano, which region can have an what earthquake, so that we, the government of that country can make an what better plan for it, so that disaster can be reduced. जापान आज से अपने लिए क्या है, वैसा ही बिल्डिंग बनाता है, सो दैट इट कैन व्हाट इज एन रिड्यूस द इंपैक्ट ऑफ ऑल दिस. सो 80% ऑफ अर्थक्वेक वेयर इट इज एंड 80% ऑफ वोल्केनो वेयर इट इज, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर. ये कल दिस आंसर शुड बी देयर ऑन माय डेस्क बाय एवरीवन. अंडरस्टूड इट? एंड दैट यू नो दैट यू हैव टू वर्क हार्ड टू राइट इट एंड मेक एन फिगर, फिगर के साथ. एंड देन दिख रहा है ये मैग्मा कैसे बन रहा है? यस, एबल टू सी? सो व्हेन द ओशियानिक कन्वर्जेंस इज टेकिंग प्लेस, ऑलवेज देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ ओशियानिक प्लेट इज सबडक्टिंग ड्यूरिंग द कन्वर्जेंस. सपोज दिस प्लेट इज मूविंग दिस साइड एंड दिस प्लेट इज मूविंग दिस साइड, इसके बीच में क्या हो जाएगा? ट्रांसफॉर्म. दिस टू प्लेट्स आर डाइवर्जिंग एंड दिस टू प्लेट्स आर डाइवर्जिंग, और ये कहीं और जाके कन्वर्ज हो रहा है दिस प्लेट, एंड दिस प्लेट इज कन्वर्जिंग. सो ड्यू टू कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस वी कैन बी एबल टू सी दैट टू प्लेट्स आर स्लिपिंग पास इच अदर, दिख रहा है? एंड देर विल बी नो कन्वर्ज, देर विल बी नो कंस्ट्रक्शन, नो. और पूरे कन्वर्जेंस में आपने देखा डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन, यस आर नॉट? ओल्ड ओशियनिक फ्लोर इज डिस्ट्रॉइंग, जो दिखाया था, एवरीथिंग इज डिस्ट्रॉइंग. So understood? See, in the ocean floor we have lots of diver, what is in a transform boundary, but in the world we have a transform only what? In the California state of USA. Yahi par ek hamara hai. So I write down transform boundary. What is the transform boundary? When the two plates, what happened? Slip past each other in opposite direction. When the two plates are, what is it? Slip past each other in opposite direction. Then in this case, neither construction nor destruction take place. Therefore it is known as which kind of margin? Yes, tell me.
Yes, yes. Conservative, neither conservation is there. Therefore, it is known as conservative margin. Three types of margin I said that. Constructive margin, destructive margin and क्यों इतना जल्दी भूलते हो? लाइफ में मेहनत इतना करो. मैं चाहता हूं कि जो बच्चे अपने आप को दिखाना चाहते हो टू कम विद द सिलेक्शन दे हैव टू वर्क हार्ड. एंड परहैप्स आई एम टेलिंग यू आई एम हियर फॉर यू द राइट गाइडेंस इफ यू कैन अंडरस्टैंड. डोंट मेक मी माई बीजेपी गवर्नमेंट. बीजेपी गवर्नमेंट ने लास्ट टाइम बोलता था कि इट इज एन इंडिया साइनिंग, आई विल डू दिस, आई हैव डन दिस. लोग बोले यार ये क्यों ऐसा बार बार कह रहा है. उससे छोड़िए झूठ बोल रहा है, बार बार कह रहा है इसका मतलब झूठ बोल रहा है. नेक्स्ट टाइम कांग्रेस आ गई, फिर कांग्रेस को देखकर फिर अगले बार बीजेपी को ले आया और बीजेपी हैज कम विद द एक साइड लॉपसाइडेड विनिंग इज देयर. तो समझ जाओ. आगे अगेन आई एम टेलिंग यू नन ऑफ द इंस्टीट्यूशन दे आर वर्किंग फॉर मेकिंग यू टू हार्ड वर्क. नहीं कर रहे हैं वो, आपको नोट्स दे रहे हैं गो एंड डू. So this is when I said that therefore it is, तो आप लोग नहीं मेहनत करोगे तो मेरे मेहनत करने का कोई फायदा नहीं होगा. So I said that therefore it is known as what? Conservative margin. Understood? Yes or not? Or it is also known as strike slip fault. Or it is also known as strike slip fault. For example, where I said that, इसमें ये पोर्शन यहां पे मूव कर रहा है और ये पोर्शन ऐसे मूव कर रहा है और ये कौन सा जगह है? कैलिफोर्निया स्टेट ऑफ यूएसए. और इसके वजह से फॉल्ट होता है. स्ट्राइक स्लिप इज अ फॉल्ट एंड इसका फेमस नेम है सैन एंड्रियास. So there is neither construction nor